Hey students, good afternoon you all. This is your teacher Diksha. I'm your English teacher. I welcome you all in our Gyandeep Senior Secondary Public School web online portal Shikohabad. I hope you all are doing well. As I can't see and you can't ask me, so I'll just answer by myself that I'm too good. We are going through a very hard time and we have to stay at home. But by staying at home, we can't stop our studies, because when we do a work regularly, that means we are achieving something. But once we stop that, especially in the education, then we just move on the another track. So without wasting our more time, let's just start our today's class. Okay, in our today's class, I just start a new topic, a fresh topic and very easiest topic to you all, which is, let's just see. Yes, of course, the tenses, right? As you guys all know that the tenses are the most easiest topic and the most hardest. Now, I am using the double superlative degree. Do you know what is the meaning of the double superlative degree? The double superlative degree we use when, especially, the thing is 2x harder या 2x softer. Now double harder, कुछ ज़्यादा से ज़्यादा कठिन हो और ज़्यादा से ज़्यादा सरल हो, then we use double superlative in our informal language. Okay, so this was the thing regarding to the language. Let's just come to the topic. So let's just see, we are starting the tenses today. So let me just tell you कि there are the three kinds of the tenses, right? Now, what are the three kinds of the tenses? You all know very well, you know, the three kind of tenses is, first is the past, right? Second, the future. Now, the second is present. Third is future. Okay? So, let's just see. Let me just take my brush. Okay? Past denotes with the yesterday. The things which has happened, which was happened in the past. ठीक है? In our yesterdays. जो काम हमारा पहले yesterdays बीते हुए कल में हो चुका है, that are denoted by the past. Let's just see the next one. That next one is the present. Present is denoted as the today. जो काम हम आज कर रहे हैं, ठीक है, जो काम हम अभी करते हैं, that is denoted, that consist in the present. आज. Okay, हिंदी में अगर हम बोलें तो आज. And the last one is the future. Future मतलब tomorrow, आने वाला कल. Now you can see tenses khatam. So in teen part mein humare tenses ho jate hain khatam. But wait, theek hai, tenses has not finished. Let's just see. Every tense is further divided into the four categories which you all know very well. The very first one is the indefinite, right? Second is continuous, third is perfect, and the fourth one is the perfect continuous. Now see, अगर आप एक बार में अच्छे से टेंस पढ़ लेते हैं, इफ यू जस्ट वंस रीड द टेंसेस डेलिबरेटली, देन डेफिनेटली यू विल गेट अ गुड रिजल्ट ऑफ दैट, राइट? अगर आप एक बार अच्छे से पढ़ लेते हैं, देन आप एक बार लाइफ में रिवीजन करेंगे, नेक्स्ट क्लास में, टेंथ में आप रिवीजन करेंगे, वन टाइम यू जस्ट डू द रिवीजन एंड यू विल गेट योर रिजल्ट्स वेरी इजीली, एंड डे बाई डे योर स्पोकन स्किल्स, योर लैंग्वेज स्किल्स विल प्रमोटेड, ठीक है, well developed. Okay, so these are further further divided into the four categories. Now each category is divided into a subcategory. How? Like indefinite tense, here I have written as the indefinite tense. First is affirmative, negative, interrogative and double interrogative. Okay, I have divided into the four categories. As such kind, every category of the tense has the four parts. ठीक है, the affirmative we say, हम ये भी बोल सकते हैं affirmative. Affirmative का मतलब क्या होता है? साधारण वाक्य, सकारात्मक वाक्य. ठीक है, these are the kinds of the sentences. Sentences ये वाक्य के प्रकार होते हैं. तो affirmative की अगर हम बात करें तो इसके बहुत सारे नाम होते हैं. इसको हम simple sentence भी बोल देते हैं. I am writing here. ठीक है, you have to write it on your fear notebook. सिंपल भी बोल देते हैं हम इसको, पॉजिटिव भी बोल देते हैं, डोंट गो ऑन माई राइटिंग, है ना, ई पेन से ऐसा ही राइटिंग आती है.
पॉजिटिव के अलावा इफ वी टॉक अबाउट इट इज ऑल्सो नोन एज द एजर्टिव. ओके सो हियर आर द कैटेगरीज वी हैव ऑलरेडी डिफाइंड. सो आई थिंक द टेंसेस द डिवीजन ऑफ द टेंसेस हैज़ बीन क्लियर टू यू ऑल. ये आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गया होगा. ओके नेक्स्ट इज मूव ऑन द फर्स्ट काइंड ऑफ द सेंटेंस. नाउ वॉट इज दैट लेट यू सी. ओके सो हियर योर टॉपिक एंड द टॉपिक इज टेंसेस. वी हैव ऑलरेडी टॉक अबाउट द पास्ट टेंसेस राइट. सो वी हैव ऑलरेडी सीन द डिविजन. वी हैव सीन द ओवरव्यू ऑफ द टेंसेस दैट देर आर द थ्री कैटेगरीज पास्ट प्रेजेंट एंड द फ्यूचर राइट. एंड दे आर फर्दर डिवाइडेड इनटू द फोर कैटेगरीज दैट इज इंडेफिनिट कंटिन्यूअस परफेक्ट एंड परफेक्ट कंटिन्यूअस. नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड्स द फर्स्ट वन इज द पास्ट इंडेफिनिट. ओके देखो बच्चा आप लोगों को बताती हूँ कि प्लीज डोंट माइंड विद द सराउंडेड वॉइस राइट बिकॉज आई एम ऑल्सो लिविंग इन दिस वर्ल्ड. ऐसा नहीं है कि आई एम लिविंग ऑन अनदर प्लानट सो यू डोंट गेट द एनी काइंड ऑफ वॉइस राइट. So you will got some voices, but please don't mind with these voices. Okay? Okay, let's just move on. So the first type is the past indefinite. ठीक है. Past indefinite क्या होता है बच्चों? इसमें हमारी होती है helping verb, main verb की second form and did. अब हमें main verb की second form कब use करनी है, did कब use करनी है, we'll talk about that. ठीक है. तो now I have already told you when we just saw see the overview there I told you ki each tense has the four categories and the four categories were further divided into the four subcategories as a type of the sentences. So let's just talk about the type of the sentences. First hai hamara affirmative ya positive ya assertive ya simple tense. So isme agar hum dekhte hain ki how do we make it agar past indefinite ki agar baat kare hum to हिंदी और इंग्लिश बोथ लैंग्वेजेस आर इम्पॉर्टेंट फॉर अस. ऐसा नहीं है कि वी जस्ट ओनली स्पीक इंग्लिश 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 एंड ऐसा भी नहीं है कि वी जस्ट ओनली स्पीक हिंदी हिंदी हिंदी. बोथ लैंग्वेजेस आर इक्विवेलेंट फॉर अस राइट. तो जस्ट टेल मी कि वॉट इज द रिकॉग्निशन ऑफ द पास्ट इंडेफिनिट. रिकॉग्निशन समझते हैं ना. द होल स्पेलिंग इज नॉट कमिंग इन दिस सेक्शन बिकॉज द स्लाइड इज वेरी लिल राइट. तो रिकॉग्निशन की अगर हम बात करें तो हिंदी में बोलते हैं पहचान. कैसे पहचानेंगे ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है. राइट आंसर है ना. तो व्हेन द सेंटेंस एंड्स अप टू, अगर हम हिंदी की बात करें तो इंग्लिश में इट्स वेरी इजी कि यू विल गेट मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म एंड द डिड. जहां आपको डिड या मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म दिख रही होगी यू विल गेट दैट कि इट इज़ पास्ट इंडेफिनिट. यही है वो पास्ट इंडेफिनिट जिसे हम ढूंढ रहे थे राइट. एंड अगर हम बात करते हैं हिंदी की तो हिंदी में किसी भी सेंटेंस के लास्ट में जब ता था ती थी ते थे ये शब्द आते हैं तो हम समझ जाते हैं कि यही है वो जिसको हमको चेंज करना है. किस में? मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म या डिड में. अब कब किस में मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाएंगे, कब किस में डिड लगाएंगे, ये अब हम बात कर लेते हैं. ठीक है. तो फर्स्ट हम आ जाते हैं एफर्मेटिव या पॉजिटिव पे. हियर आई हैव रिटन द फॉर्मूला. फॉर्मूला में सबसे पहले क्या आएगा, सब्जेक्ट, देन आपकी मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म, देन आपका ऑब्जेक्ट और फिर कुछ भी अगर है सेंटेंस में तो अदर्स राइट. तो सबसे पहले देख लेते हैं. जैसे कि मैंने यहाँ सेंटेंस लिखा है आई प्लेड क्रिकेट. आई प्लेड क्रिकेट, मैं क्रिकेट खेलता था या खेलती थी. समझ में आ गया, मैं क्रिकेट खेलता था या मैं क्रिकेट खेलती थी. वी वेंट टू स्कूल, हम स्कूल जाते थे है ना. अभी नहीं जा रहे हैं, अभी घर बैठ के क्लास ले रहे हैं मजे में. ठीक है, आराम से खाते पीते. पहले क्लास में बैठ के खाते थे तो मैम बोलती थी कि नहीं बेटा खाना नहीं है, बट अभी हम हमारा जो मन है हम वैसे करके क्लास ले सकते हैं राइट. ओके द नेक्स्ट वन इज थर्ड, यू कम टू मी. यहाँ कम नहीं, सॉरी दिस इज केम. यहाँ यू कैन जूम इट, आई जस्ट जूम इट. तो यू केम टू मी, तुम मेरे पास आए थे. ठीक है, या तुम मेरे पास आई थी. नेक्स्ट इज ही लर्न्ड बाई हिमसेल्फ, वो तो खुद से ही पढ़ लेता है. ही डजंट नीड एनीवन, उसको किसी की कोई ज़रूरत नहीं है, वो अपनी पढ़ाई खुद से कर लेता है, वो खुद से ही सब कुछ पढ़ लेता है राइट. सो हियर आई हैव रिटन द फोर सेंटेंसेज फॉर यू. यू कैन मेक योर ओन सेंटेंसेज, यू कैन डू योर प्रैक्टिस सेक्शन. ठीक है, इफ़ यू डू द प्रैक्टिस देन देयर यू जस्ट गेट टू नो अबाउट द मोर सेंटेंसेज एंड योर लैंग्वेज will increase and will enhance day by day, right?
लेट जस्ट मूव ऑन द थर्ड सेकेंड वन. सेकेंड इज द नेगेटिव सेंटेंसेस. नेगेटिव मतलब ना वाले शब्द, ना वाले सेंटेंसेस, ठीक है, जिनमें नहीं, ना, कभी नहीं, ये सब आता है. तो इसके अगर हम फॉर्मूला की बात करते हैं तो लेट जस्ट सी द फॉर्मूला. नेगेटिव सेंटेंसेस आई हैव रिटन, आई हैव मेक द नेगेटिव ऑफ द पॉजिटिव सेंटेंसेस. मैंने सिर्फ जो पॉजिटिव सेंटेंसेस हैं उन्हीं का नेगेटिव कर दिया है. हाँ मैम ने अपनी मेहनत बचा ली, पता है, बट तुम लोगों के लिए थोड़ी सी मेहनत है. कैसे करके, लेट जस्ट सी. फर्स्ट सी द फार्मूला. फार्मूला में क्या करेंगे, सब्जेक्ट है हमारा, उसके बाद आएगा यहाँ से डिड की एंट्री हो जाती है, ठीक है. डिड की एंट्री में क्या करते हैं, डिड की एंट्री में क्या करते हैं कि डिड आपका नेगेटिव, इंटरोगेटिव, डबल इंटरोगेटिव, इन तीनों में आता है, ठीक है. तो डिड के साथ क्या आएगा, नॉट. नेगेटिव में क्या आएगा, नॉट. और एक चीज़ याद रखना कि जब डिड आ जाएगा तो बच्चे क्या करते हैं, जैसे कि आई प्लेड क्रिकेट, तो आई डिड नॉट प्लेड क्रिकेट. भैया ऐसा नहीं करना है आपको. यहाँ मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी, सेकंड फॉर्म नहीं रहेगी, याद रखना, ठीक है. देन आपका आ जाता है ऑब्जेक्टिव, देन आपका आता है अदर्स. तो लेट जस्ट सी, मैंने पहला सेंटेंस को यहाँ चेंज किया है, कैसे, आई प्लेड क्रिकेट, तो क्या हो जाएगा, आई डिड नॉट प्ले क्रिकेट. तो सब्जेक्ट क्या है हमारा, आई, डिड की जगह डिड, नॉट की जगह नॉट, मेन वर्ब हमारा प्ले, प्लेड का क्या हो गया, मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हो गया, और क्रिकेट हमारा आ गया आपका ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट में, राइट. आगे हम देखते हैं नेक्स्ट सेंटेंस. नाउ व्हाट इज़ द नेक्स्ट सेंटेंस, द नेक्स्ट सेंटेंस इज वी वेंट टू स्कूल. वी वेंट टू स्कूल, तो वी वेंट, वेंट क्या है, किसकी फॉर्म है, जल्दी से बताओ मुझे. कैन यू गाइस जस्ट टेल मी, यू कांट. Can you guys tell me? I don't think so. Okay. So, see. Let me tell you. मैं assume कर लेती हूँ तुम लोगों ने बताया हुआ. Very good. तुमने बिल्कुल सही बताया है. Okay. So, अभी क्या है यहाँ पर कि we did not go to school. इसका क्या हो जाएगा? We did not. Go का second form क्या होता है? Went. Third form होता है gone. तो went का हो जाएगा first form. Go to school. ठीक है? बच्चा ना, मैम हैज़ डन टू फॉर यू. मैम ने आपके लिए दो कर दिए हैं. द रेस्ट टू यू हैव टू डू इट बाई योर सेल्फ एंड शो मी ऑन योर फेयर नोटबुक. आपको मुझे फेयर नोटबुक पे दिखाना है, याद रखना, ठीक है. कैसे करके, आपने थर्ड वाला, यू केम टू मई, तो क्या हो जाएगा इसका, मुझे तो नहीं पता, ये तो तुम्हें बताना पड़ेगा, है ना. तो नेक्स्ट है हमारा फोर्थ वाला, आप चेंज करेंगे ही लर्नड बाई हिमसेल्फ. तो इसको कैसे चेंज करेंगे, दैट इज़ ऑल्सो योर पार्ट, आई एल नॉट कम्प्लीटेड. ओके, द रेस्ट टू सेंटेंसेज यू हैव टू शो मी. अगला बताओ, अरे टेंसेस तो आते ही हैं तुम लोगों को, अच्छे से आते हैं, है ना. आप लोगों ने तो टेंसेस में महारत हासिल कर रखी है, तो फटाफट से बता देंगे, ठीक है. अगले पे आ जाते हैं इंटरोगेटिव पार्ट. नाउ इंटरोगेटिव में कैसे करेंगे, तो हमारा इसका फॉर्मूला देख लेते हैं. फॉर्मूला में सबसे पहले क्या आएगा, हेल्पिंग वर्ब आ जाएगी, ठीक है. एच बी मतलब हेल्पिंग वर्ब, एस यू बी सब्जेक्ट, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट, अदर्स. जहाँ डिड आएगा वहाँ मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आएगी, रिमेंबर दिस थिंग, ठीक है. चलो तो इंटरोगेटिव देख लेते हैं फटाफट से. इंटरोगेटिव में सबसे पहले क्या आएगा, डिड. तो अभी हमको इसका क्या करना है, इंटरोगेटिव बनाना है. तो हमने सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब उठा ली, हेल्पिंग वर्ब डिड है, तो डिड आ गई. उसके बाद हमारा क्या है, सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, आई हो गया. उसके बाद हमारा क्या है, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या है, प्ले, तो प्ले का प्ले ही है यहाँ पे. ऑब्जेक्ट हमारा क्या है, क्रिकेट, खत्म. तो डिड आई प्ले क्रिकेट, एंड क्वेश्चन मार्क इज कंपल्सरी, डू नॉट फॉरगेट टू पुट द क्वेश्चन मार्क इन द एंड ऑफ द सेंटेंस. ओके, अभी देखो बच्चों, यहाँ मैम ने क्या किया, थोड़ी अपनी मेहनत बचा ली, यहाँ थोड़ा रेस्ट ले लिया. सेकंड वाला सेंटेंस यू हैव टू डू इट बाय योरसेल्फ, आपको खुद से करना है. थर्ड आई हैव डन फॉर यू. ओके, कैसे करके, देखो थर्ड वाला अभी हमने यहाँ पे पहले दोनों कर लिए थे, दो लास्ट की छोड़ दी, इसलिए हमने यहाँ थर्ड वाला किया है. कैसे करके किया है, सबसे पहले डिड का डिड रहेगा, देन सब्जेक्ट यू आ गया, उसके बाद मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म कम, टू मी, खत्म. तो डिड यू कम टू मी, एंड द क्वेश्चन मार्क. द फोर्थ वन यू हैव टू डू इट बाय योरसेल्फ. ओके, ओके, सो देन डैम इजी. एक ही सारा फॉर्मूला है, उसी फॉर्मूला पे काम करते हुए चलते जाना है आपको. एंड मैम ये तो बहुत आसान है, राइट. देखते हैं और कितना आसान है और कितना कन्फ्यूजेबल है. द टेंसेस आर ईजी, टेंसेस होते बड़े आसान हैं,
बस थोड़े कंफ्यूजिंग होते हैं, राइट? डोंट माइंड विद माई थॉट ऑल्सो, मौसम ही चल रहा है ऐसा, है ना? तो आवाज़ के साथ ऐसा होता रहता है. लीव दैट. अगला लास्ट हमारा है डबल इंटरगेटिव. ये हमारा पास्ट इंडेफिनिट का फोर्थ काइंड है. फोर्थ काइंड मतलब फोर्थ सब कैटेगरी है पहले काइंड की, है ना? पहले प्रकार की फोर्थ सब कैटेगरी है. तो डबल इंटरोगेटिव मतलब एक तो इंटरोगेटिव, उसमें से भी डबल. तो डबल इंटरोगेटिव में क्या आ जाता है बच्चा? डबल इंटरोगेटिव में आ जाते हैं आपके क्वेश्चन वर्ड्स. क्या आ जाता है आपका? क्वेश्चन वर्ड्स. नाउ व्हाट आर द क्वेश्चन वर्ड्स? क्वेश्चन वर्ड्स आर द WH टाइप. नाउ व्हाट इज द WH टाइप? व्हाट, व्हेन, व्हाई, हु, हुम, वेयर. ठीक है, ये जितने भी WH टाइप हैं ये सब क्या होते हैं? ये सब होते हैं आपके क्वेश्चन वर्ड्स. तो अभी देखो फटाफट से. पहला है Why did I? तो सेम हमने यही किया, हमने क्या किया, एक क्वेश्चन वर्ड अपनी तरफ से. Why लिख दो आप, when लिख दो आप, where लिख दो आप, आपका जो मन है. ठीक है, तो याद रखना इस चीज़ को कि Why did I play cricket? तो सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड की जगह क्वेश्चन वर्ड, हेल्पिंग वर्ब की जगह did, सब्जेक्ट की जगह I, मेन वर्ब की जगह प्ले, ऑब्जेक्ट की जगह क्रिकेट. अगर हमारे पास कुछ बचा हुआ होता तो हम वो भी लिखते, क्रिकेट इन द फील्ड. तो वो हमारा इन द फील्ड किस में हो जाता? अदर्स में, राइट? रिमेंबर वन मोर थिंग, एक सेंटेंस लेट मी गिविंग यू. अरे बहुत होशियार बच्चे हो आप, सब लोग आसानी से कर जाओगे. तो सेंटेंस मैं बोल रही हूँ, स्लाइड पे जगह नहीं है लिखने की, तो आई एम स्पीकिंग. ठीक है, तो लिखेंगे क्या मैं क्रिकेट खेलता था. ठीक है, आई एम रिपीटिंग, क्या मैं क्रिकेट खेलता था. ओके, एक और सेंटेंस आई एम स्पीकिंग, इससे मुझे पता लग जाएगा कौन कौन बच्चा टेंसेस को लेके सीरियस है. ठीक है, मैंने क्रिकेट में क्या खेला. ठीक है, मैंने क्रिकेट में क्या खेला, या मैंने गेम्स में क्या खेला. क्रिकेट हटा दो, क्रिकेट में क्या ही खेलते हैं, है ना? गेम्स में कर दो, मैंने गेम्स में क्या खेला. नाउ दीज टू सेंटेंसेस यू हैव टू ट्रांसलेट बाय योर ओन. लेट जस्ट सी. ठीक है, देखते हैं कि आप कितना कर सकते हैं, राइट? ओके, लेट जस्ट मूव ऑन. अभी देखो बेटा, मैम ने अपनी मेहनत फिर से बचा ली है दो सेंटेंसेस की. ठीक है, मैंने नहीं लिखे यहाँ दो सेंटेंसेस, जगह भी बचा ली है. इस जगह में मैंने एक पार्क बनवाना है, है ना? ओके, जोक्स अपार्ट, फोर्थ वाला है हमारा सेंटेंस. तो फोर्थ हमारा सेंटेंस, सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा ही लर्नड बाय हिमसेल्फ. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो डिड पहले लिख दिया था, ये तो गड़बड़ हो गई थी, तो हमें डबल इंटरोगेटिव बनाना है. तो इसका क्या होएगा, व्हेन, मैंने लगा दिया व्हेन, व्हेन डिड ही लर्न. अभी यहाँ पर से टी हटा दिया मैंने सेकेंड फॉर्म का, याद रखना. ठीक है, व्हेन डिड ही लर्न बाय हिमसेल्फ. आई थिंक इट इज़ क्लियर टू यू ऑल. If it is not, then you can ask to me, okay? In your group on WhatsApp. On WhatsApp you can ask to me, because in the group you are not permitted to message us, है ना? वरना तुम कुछ भी करते हो. तो apart from that, you can message me on WhatsApp and you can ask your doubts. And there is no need of the message also. In a week, we just held a live class. In the live class, we'll discuss the doubts. Okay, so just put your all the doubts on a page, and when we just come into the live class, then you have to just speak all of your doubts. Okay, so here we have completed this past indefinite. So complete kar liya, pad liya, abhi hame kuch karna nahi hai. Ji nahi, you have to do. You have to take out your worksheet. Aapko apni worksheet kholni hai. Worksheet mein aapko kya karna hai? Tenses nikalne hai. Tenses ki exercise karni hai. Past indefinite wali kahoge, ma'am, yahan divided nahi hai. Hai na? तो यू हैव टू फाइंड इट आउट, आपको वो फाइंड आउट करनी है. आई विल प्रोवाइड यू द अनदर एक्स्ट्रा एक्सरसाइज, बाय दैट इट इज़ मोर क्लियर टू यू. ठीक है, मैं आपको एक एक्स्ट्रा एक्सरसाइज भी प्रोवाइड कराऊंगी, बाय दैट यू विल मोर क्लियर टू यू. ठीक है, जिससे कि आप, ये आपके लिए इट इज़ मोर क्लियर टू यू, ये आपके लिए ज़्यादा क्लियर हो जाएगा. नेक्स्ट हम बात करते हैं पास्ट टेंस, वी हैव कम्प्लीटेड हियर. नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं पास्ट इंडेफिनिट के बाद में पास्ट. पास्ट का कौन सा टेंस आएगा? यहाँ जाएगा पास्ट का कंटिन्यूअस, राइट? पास्ट के कंटिन्यूअस में हम क्या देखते हैं? पास्ट कंटिन्यूअस इज डैम इजी फॉर यू. ना मैम, ये तो हमारे लिए हलवा है हलवा, हम ऐसे ही खा जाएंगे, है ना?
आप फालतू में पढ़ा रही हो, हम क्लास भी नहीं लेने वाले हैं, राइट? अच्छा ना, लेट्स सी, हम देख लेंगे, डोंट वरी, है ना? सो पास्ट कंटिन्यूअस में हमारी हेल्पिंग वर्ब क्या हो जाती है? वॉज एंड वर, और मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, ठीक है? हिंदी की अगर हम बात करें तो हिंदी में क्या आ जाता है? रहा था, रही थी, रहे थे, रहा था. अरे राइटिंग मेरी बहुत बुरी है, मैं आई एम नॉट राइटिंग, बहुत बुरा लग रहा है ना. रहा था, रही थी, रहे थे इज इन द हिंदी. हिंदी में किसी भी सेंटेंस क्लास में जब ये आएगा तो आप समझ जाएंगे ये कौन सा वाला है, ये पास्ट कॉन्टीन्यूअस है, ठीक है? इंग्लिश में तो वॉज वर्ब हो गई, तो आपको आसानी से पता लग जाएगा. इसके साथ में मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में यहाँ क्या आ जाएगा? आई एन जी, राइट? बिल्कुल. सो आगे बढ़ जाएंगे तो हम इसका पहले वाले का अगेन हमारी सब कैटेगरीज, वी डू नॉट फॉरगेट अवर सब कैटेगरीज बिकॉज द सब कैटेगरीज आर रियली वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस. बाई दैट वी गट टू नो अबाउट दैट विच इज द एफर्मेटिव, विच इज नेगेटिव, विच इज इंटरोगेटिव एंड विच इज डबल इंटरोगेटिव, राइट? ओके, सो एफर्मेटिव की हम बात कर लेते हैं. यहाँ सेम फार्मूला विल रिमेन सेम इन ईच काइंड ऑफ द टेंस. टेंस के हर एक काइंड में फार्मूला सेम ही रहेगा, ठीक है? आपको याद हो जाना चाहिए, इसलिए यू हैव टू राइट इट अगेन एंड अगेन ऑन योर फेयर नोटबुक. ओके, सबसे पहले सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, ऑब्जेक्ट एंड देन अदर्स. लेट जस्ट सी, सबसे पहले देख लेते हैं. तो आई वॉज थिंकिंग अबाउट इंग्लिश क्लास. अभी आप सोच रहे थे कि आपकी इंग्लिश की क्लास कौन लेगा, है ना? तो आई वॉज थिंकिंग अबाउट, मैं सोच रहा था किसके बारे में? इंग्लिश की क्लास के बारे में. ओके, अगला है हमारा, मैंने यह यूज़ किया आई के साथ वॉज. वर हम यूज़ करते हैं सिर्फ प्लूरल्स के साथ में, और एक एक्सेप्शन है, वो क्या है? यू. यू के साथ में प्लूरल का यूज़ होएगा, और एंड आपके सभी प्लूरल्स के साथ में क्या होएगा? यू का यूज़ होएगा, सॉरी वर का यूज़ होएगा, ठीक है? लेट्स सी, आई के साथ वर का यूज़ नहीं होगा, हम आगे डिस्कस कर लेंगे कि क्यों नहीं होगा, ठीक है? लेट जस्ट सी. अगला है, यू वर प्रेजेंटिंग योर प्रोजेक्ट. तुम तो अपना प्रोजेक्ट प्रेजेंट कर रहे थे ना, दिखा रहे थे, राइट? अगला है, द ऑडियंस वॉज अप्लॉडिंग. ऑडियंस क्या कर रही थी? ऑडियंस क्या होती है बेटा? हाँ हाँ, बिल्कुल सही आंसर है आपका. नहीं भी है तो भी है, राइट? कौन सा मैम को पता लग रहा है आप क्या आंसर दे रहे हो, है ना? सो द ऑडियंस वॉज अप्लॉडिंग, दैट मीन्स कि यहाँ पर जो ऑडियंस है, कोई भी कार्यक्रम चल रहा है ऑडिटोरियम में, तो वहाँ पर क्या है, जो भी ऑडियंस है, जो भी देख रही है, सुन रही है, उस पर क्या कर रही है? अप्लॉड कर रही है, तालियाँ कर रही है, प्रशंसा कर रही है बाई क्लैपिंग, ठीक है? ओके, अगला लास्ट है हमारा, एफर्मेटिव का लास्ट. दे वर टॉकिंग कॉन्स्टेंटली. वे निरंतर क्या कर रहे थे? बात कर रहे थे. अब यहाँ यू कैन सी, आई के साथ वॉज, यू के साथ वर, द ऑडियंस के साथ वॉज, ठीक है? क्योंकि इट इज़ अ ग्रुप. ग्रुप कैसा है? एक ही तो ग्रुप है, ऑडियंस एक ही तो है, तो वी यूज़ वॉज एंड दे के साथ वर, ठीक है? याद रखेंगे इस चीज़ को. और बेटा मैम ने अपनी मेहनत फिर से बचा ली है यहाँ पे. कैसे बचा ली है? लेट जस्ट सी. नेगेटिव सेंटेंसेस, इंटरोगेटिव, डबल इंटरोगेटिव. मैम ने यहाँ आपके लिए फार्मूलाज लिख दिए हैं और चार चार आपको ट्रांसलेशंस देती हैं. यू हैव टू चेंज देम, यू हैव टू ट्रांसलेट देम इनटू द नेगेटिव, इंटरोगेटिव एंड द डबल इंटरोगेटिव सब कैटेगरी. ओके, लेट जस्ट सी कि हाउ मेनी ऑफ यू हैव डन दैट. जो जितने भी सोचते हैं ना, अरे मैम टेंसेस तो बाएँ हाथ का खेल है, तो लेट सी कि कितना बाएँ हाथ का खेल है, है ना? ओके, आगे देख लेते हैं हम फटाफट से. एक मैंने यहाँ नोट पॉइंट डाला हुआ है ना? अच्छा, एक एक एग्जांपल बता दें इसका, वरना आप लोग कहेंगे कि मैम ऐसे कैसे, ठीक है? चलो, तो एक नेगेटिव में ही देख लेते हैं, पहले वाले का एग्जांपल ले लेते हैं. नेगेटिव में सब्जेक्ट तो हमारा आई ही रहेगा, तो आई, हेल्पिंग वर्ब हमारी क्या हो जाएगी? इसे क्लियर कर लेते हैं स्लाइड को पहले, ठीक है? ओके, हमारी स्लाइड क्लियर हो गई है. तो लेट जस्ट सी, पहले आई, बहुत ईजी है, बहुत ईजी. नेगेटिव में कुछ नहीं करना, नॉट लगा देना, तो आई वॉज नॉट. अरे ये तो बहुत ईजी हुआ, है ना? ओके, इंटरोगेटिव में हमें कुछ नहीं करना है, वॉज पहले उठा के लगा देना. वॉज आई थिंकिंग अबाउट इंग्लिश क्लास? अगर नॉट भी लगा हुआ है इंटरोगेटिव में तो क्या हो जाएगा? वॉज आई नॉट थिंकिंग अबाउट इंग्लिश क्लास? ठीक है, समझ आ गया. अगला डबल इंटरोगेटिव क्वेश्चन वर्ड. देखिए, जस्ट यहाँ पर हम कोई भी क्वेश्चन वर्ड लगा सकते हैं बाई योर ओन चॉइस,
अभी हमारे पास चॉइस है अपनी, आप कोई भी क्वेश्चन वर्ड लगा सकते हैं, बट द ओनली वन कंडीशन इज दैट द क्वेश्चन वर्ड विल सूट द सेंटेंस. भैया सेंटेंस को सूट भी तो करना चाहिए, ऐसा थोड़ी नहीं है कि कुछ भी उठा के लगा देंगे. आप जब अपने अपना फैशन का टेस्ट देखते हो, अपने कपड़े देखते हो, तो ऐसे ही तो देखते हो जो आपके ऊपर सूट करे. सेम ऐसा ही सेम इज दिस विद द ट्रांसलेशन, है ना. इनको भी वो सूट करना चाहिए, इनको अच्छा नहीं लगा तो फिर ये उसे फेंक देते हो उठा के, राइट. ओके जोक्स अपार्ट, तो यहाँ पे क्वेश्चन वर्ड कोई भी लगा सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ लगा दूँ वाई, राइट. वाई वॉज आई थिंकिंग अबाउट इंग्लिश क्लास, बाकी का हमारा सेम रहेगा. समझ आ गया? तो ये चीज़ों को आपको रखना है ध्यान में. दैट्स फॉर व्हाट आई हैव रिटन द फॉर्मूलाज हियर. ओके नेक्स्ट, सो आई हैव रिटन द नोट पॉइंट हियर, दिस इज़ इम्पोर्टेंट फॉर यू. नोट पॉइंट में क्या लिखा है? एक बड़ी सी बात लिखी हुई है. क्या बड़ी सी बात है? व्हेन यू विश समथिंग वॉज ट्रू बट दैट इज अनट्रू, देन वी यूज वर विथ आई. इसका क्या मतलब हुआ? जब हमारी इच्छा होती है किसी चीज़ के सच होने की, लेकिन वो सच नहीं हो सकता है, तब हम क्या करते हैं? आई के साथ वर का यूज़ करते हैं. हमारी कैसी इच्छा? अभी आप कहो ओ आई वर अ किंग, काश मैं एक राजा होता, है ना. अगर आप एक राजा होते तो क्या होता? आपकी एक टेरिटरी होती, आप उस पर रूल कर सकते थे. यू कैन डू एनी थिंग, यू कैन मेक योर ओन लॉज, राइट. अपने खुद के नियम कानून बना सकते थे, लॉकडाउन खोल के इधर उधर घूम सकते थे, और फिर सारी तरफ कोरोना फैल जाता, है ना. ज़्यादा सोचो मत, राइट. तो जब भी हमारी इच्छा होती है, व्हेन यू विश टू डू समथिंग टू बी ट्रू, डू नॉट डू समथिंग व्हेन यू सपोज समथिंग टू बी ट्रू. जब आप ये चाहें कि कोई चीज़ सच हो लेकिन वो सच नहीं हो सकती, ठीक है. जहाँ काश का टाइम आ जाता है, जहाँ क्या आ जाता है? काश. देखो हिंदी की राइटिंग सही है, इतनी भी बुरी नहीं है, है ना. तो काश के लिए क्या हो जाएगा? काश के ऐसा होता तब हम यूज़ करेंगे आई के साथ वर. सेम इफ़ के साथ भी होता है, मतलब अगर हम इफ़ लगा दें तो बात तो वही होती है. इफ़ आवर फ्लाइंग, क्या होता अगर मैं उड़ सकता या उड़ सकती, राइट. क्या होता अगर मैं उड़ सकता या उड़ सकती? तो फिर आराम से, मुझे लॉकडाउन की कोई चिंता नहीं थी, हम आराम से आसमान में उड़ रहे होते, राइट. सो सच काइंड ऑफ थिंग्स हैपन्स हियर, वी कैन सी. सो एवरी डे वी विल कम्प्लीट टू काइंड ऑफ दी टेंसेस. सो टुडे वी हैव जस्ट सी, यू हैव टू जस्ट पुट ऑल द रूल्स एंड पुट ऑल द नोट्स ऑन द फियर नोटबुक. आपको अपनी फियर नोटबुक पर करना है ये वर्क. साथ ही साथ में यू हैव टू जस्ट फिल द एक्सरसाइज इन योर वर्कशीट. आपको अपनी वर्कशीट की एक्सरसाइज को भी क्या करना है? फिल करना है. ओके, रिमेंबर दीज पॉइंट्स, वट एवर आई हैव टोल्ड टू यू, इट विल बी बेनिफिशियल फॉर यू फॉर द इंटायर लाइफ. ठीक है, याद रखना, ग्रामर विल नॉट चेंज, ग्रामेटिकल रूल्स विल नॉट चेंज, द लिटरेचर कैन बी चेंज, द स्टोरीज कैन बी चेंज, इट कैन बी रिप्लेस्ड, बट द ग्रामर विल रिमेन एज सेम. ओके, so this is Deeksha, I'm signing off for today. This is enough. Thank you so much, students. I hope you all will complete your work on the time and you will stay home, stay safe. Thank you.